आसिफ भाई वीडियो का क्या बना यार, आपने वीडियो नहीं बनाई? भाई कराची में बहुत तेज़ बारिश है, आप दिखा सकते हैं। वीडियो एडिटिंग कर रहे थे हम लोग, मगर बारिश इतनी तेज़ हो रही है। हम लोग आए थे चाय पीने, अब सोचा कि एडिट करेंगे, मगर एडिट का टाइम ही नहीं मिला। बारिश दिखा दो कराची में कैसे। ये मोबाइल पे भी पानी आ रहा है, आप देख रहे हैं। मैं भी जाऊँगा बारिश।